एक चिड़िया थी जो कि रहने के लिए घर ढूंढ रही थी। ढूंढते ढूंढते उसे दो पेड़ मिले, तो वो पहले पेड़ के पास गई और उसे बोली कि क्या आप मुझे यहाँ रहने दोगे। तो उस पेड़ ने उस चिड़िया को साफ मना कर दिया। तो वो चिड़िया थोड़ी उदास हो गई और दूसरे पेड़ के पास गई और उससे पूछी कि क्या आप मुझे यहाँ रहने दोगे। तो दूसरा पेड़ उसे रखने के लिए तैयार हो गया। कुछ दिन बाद जब बारिश का सीजन आया तो हवा के तेज बहाव से वो पहला वाला पेड़ टूट गया। तो उस चिड़िया ने उस पेड़ को देखा और कहा कि ये तुम्हारा कर्मा है, तुम अगर उस समय मेरी मदद करते तो आज तुम्हारे साथ ऐसा नहीं होता। तो उसके जवाब में उस पेड़ ने कहा कि मैं जानती थी कि मैं इस साल की बारिश में सरवाइव नहीं कर पाऊंगी, यानी मैं जिंदा नहीं रह पाऊंगी, इसलिए मैं तुम्हारे जान को खतरे में नहीं डालना चाहती थी। दोस्तों, इस कहानी से आपको क्या सीख मिलती है हमें कमेंट में जरूर बताइएगा।